मैं अजय गुप्ता, राहत इंस्टीट्यूट की तरफ से आप सभी को प्यार भरी नमस्कार। दोस्तों, हमें पता है कि PSSSB अपना टाइपिंग टेस्ट इस 22 जुलाई को, जो कि एक टेंटेटिव डेट है, उसमें लिया जाने वाला है। और जिन विद्यार्थियों का टाइपिंग रिटन टेस्ट क्लियर हो चुका है, मुझे लगता है वो बड़ी ज़ोर शोर से इस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। और टाइपिंग की तैयारी करने वाले बच्चों को ये भी पता होगा कि राहत इंस्टीट्यूट पंजाब में एक अकेला ऐसा इंस्टीट्यूट है जिसने 2016 और 2018 में लिए जाने वाले टाइपिंग टेस्ट की सबसे मैक्सिमम सिलेक्शंस दी थी। इस बात का उन सभी बच्चों को पता है जिनकी ये सिलेक्शन इन टेस्ट में हुई थी। और हमारा एक रूल भी रहा है बच्चों की टाइपिंग को चेक करने के लिए कि उनमें अब कितनी कैपेबिलिटी और उनकी तैयारी कहाँ तक पहुँच चुकी है। राहत इंस्टीट्यूट हमेशा PSSSB के टाइपिंग टेस्ट से पहले एक टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाता है। और वही टाइपिंग टेस्ट अभी इस बार, याद रखना, इस बार इस मंगलवार को 19 जुलाई को सुबह 11 बजे शुरू होगा। स्टूडेंट जिस भी इंस्टीट्यूट पे वो तैयारी कर रहा है, टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहा है, वो अपनी तैयारी को चेक करने के लिए वो इस टेस्ट में आके भाग ले और अपनी प्रतिभा को चेक करे। इस टेस्ट को देने का मतलब सिर्फ ये है कि यदि हमारी टाइपिंग में कोई कमी रह गई है तो हम टाइम रहते उस कमी को पूरा करें, ताकि इसी ईयर में और इन्हीं सिलेक्शन में हम अपनी गवर्नमेंट जॉब को पक्का करें। तो चलिए गाइस, मिलते हैं इस टाइपिंग टेस्ट में मंगलवार 19 जुलाई सुबह 11 बजे। धन्यवाद।